जंगल में एक तोता था जो हर सुबह एक ही बात पर चीखता था, आलस आलस। एक दिन तेरा पतन होगा बंदर, महान पतन। बंदर जो हमेशा पेड़ की सबसे आरामदायक डाल पर लेटा रहता था, एक आंख खोलकर देखता और फिर जम्हाई लेता। बाकी जानवर भी सोचते, ये तोता इतना ड्रामा क्यों करता है, क्या होगा इस बंदर का। एक दिन जंगल में अचानक भयंकर तूफान आ गया। हवाएं इतनी तेज थीं कि पेड़ भी झुक रहे थे। सभी जानवर अपने अपने घरों को मजबूत करने में लगे थे, लेकिन हमारा आलसी बंदर, वो अपनी डाल पर उल्टा लटका था, एक पैर से केला पकड़े हुए, और कह रहा था, पतन, हाँ, केले का पतन मेरे मुंह में होगा। तोता फिर आया और भी जोर से चिल्लाया, अरे मूर्ख, यह प्रकृति का न्याय है, तेरा आलस तुझे ले डूबेगा, तू गिरेगा, बहुत जोर से गिरेगा। तभी एक तेज हवा का झोंका आया और कड़क की आवाज के साथ बंदर की डाल टूट गई। बंदर ओह नो चीखता हुआ हवा में उड़ता हुआ नीचे गिरने लगा। तोता और बाकी जानवर सदमे में थे। गया, बेचारा गया। लेकिन धम्म की आवाज के साथ बंदर जमीन पर नहीं, बल्कि एक गुजरते हुए ट्रक के ऊपर गिरा। वो ट्रक पूरा रुई के गट्ठरों से भरा था। बंदर आराम से रुई में धंसा हुआ आंखें खोलता है, जम्हाई लेता है और मुस्कुराते हुए बोला, वाह, क्या नरम बिस्तर है, ये तो पतन नहीं, प्रमोशन निकला। तोता अपनी चोंच से माथा पीटता है और बुदबुदाता है, कुछ लोगों का आलस भी किस्मत से ज्यादा मजबूत होता है। बाकी जानवर हंसते हंसते लौटपोट हो गए।